फिर तुम्हारी याद ने कलम थामने पर मजबूर कर दिया। मैं, राधा, वो नाम जो तुमसे जुड़कर ही अपना अस्तित्व पाता है। मैंने अपनी आंखें भी तभी खोली थी जब तुम सामने थे, पर अब ये आंखें हर दिशा में सिर्फ तुम्हें ही खोजती हैं। लोग कहते हैं राधा कृष्ण की बांसुरी का मधुर संगीत है, पर आज वो बांसुरी भी चुप है। शायद उससे भी तुम्हारी उंगलियों की छुअन की कमी खल रही है। आज वो मटकी भी मुझसे पूछ बैठी, कहाँ है वो शरारती कान्हा जो मुझे अक्सर तोड़ दिया करता था। आज मैं तुम्हारी यशोदा मैया से मिलने गई थी। नयन भरे थे आंसुओं से, चुपचाप चौखट पर बैठी थी, सिर्फ तुम्हारे लौटने का इंतजार करती रही। यमुना जी का जल भी आज शांत नहीं था। वो बहते बहते रुककर पूछने लगी, कहाँ है मेरा श्याम। वृंदावन की गायें भी अब चुप नहीं रही। हर मोड़ पर, हर गली में वो तुम्हें ढूंढती है, पुकारती है। वो कान जो सिर्फ तुम्हारी बांसुरी सुनते थे, वो आंखें जो केवल तुम्हारा ही चेहरा निहारती थी, अब थक गई है तुम्हें देखने सुनने की आस में। तुम्हारे विरह में मैं, राधा, अब स्वयं को ही भूल बैठी हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं खुद से हार गई हूँ। हे कृष्ण, लोग कहते हैं कि मैं तुम्हारी प्रेरणा हूँ, लेकिन आज तुम्हारे बिना खुद को अधूरा महसूस करती हूँ। पता है, जब मैंने होली का नीला रंग देखा तो मुझे तुम याद आ गए। यादों की उस गहराई में भी वो रंग फीका सा लगा, जैसे तुम्हारे बिना रंगों ने भी अर्थ खो दिया हो। मैंने वो पिचकारी उठाई जिससे कभी तुम मुझे रंगा करते थे, पर अब वो भी बस एक खामोश याद बन गई है। गुलाल की वो मिठास अब बस आंखों की नमी में घुल गई है। हर रंग पूछता है मुझसे, कहाँ है वो कान्हा जिसकी हंसी में ही सारा ब्रज महक उठता था। हे कृष्ण, भविष्य में जब लोग मेरे बारे में जानेंगे तो मुझे कृष्ण प्रिया कहेंगे। मुझे तुम्हारी प्रेमिका के रूप में संबोधित किया जाएगा। लेकिन मेरे इस विरह को, मेरे इस अधूरेपन को कौन समझ पाएगा? कौन देख पाएगा उस राधा को जो प्रेम की परिभाषा नहीं बल्कि प्रतीक्षा बन गई? हे कृष्ण, अब लौट आओ। वृंदावन की गलियां तुम्हारे बिना बिल्कुल सूनी हो गई हैं। सदैव तुम्हारी, राधा।